दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं सूर्य का एक्चुअल रंग क्या होता है? अधिकतर लोग नहीं जानते हैं क्योंकि पृथ्वी पर सूर्य को देखने पर वो अनेकों कलर में दिखाई देता है, जैसे कभी लाल, पीला, आसमानी, नारंगी, सफ़ेद इत्यादि कलरों में दिखाई देता है। ऐसा क्यों होता है, कभी जानने की कोशिश किए हैं? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यह पृथ्वी के वायुमंडल से गुजरते समय प्रकाश के बिखराव की वजह से होता है। वास्तव में दोस्तों, सूर्य का कलर सफ़ेद कलर का होता है। अगर यह वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। थैंक